आज मैं बनाने जा रही वेज बर्गर तो चलिए स्टार्ट करते हैं वेज बर्गर बनाने के लिए हमको क्या क्या इंग्रेडिएंट्स चाहिए चलिए हम उस पर नज़र डालते हैं बर्गर के बेस के लिए मैंने लिए हैं बर्गर के बंस फिर मैंने चीज स्लाइस लिया हुआ है एक कटोरी मटर लिया हुआ है दो आलू लिए हुए और दो गाजर ली हुई है मसाले में मैंने भुना हुआ जीरा पाउडर नमक लाल मिर्च पाउडर और चाट मसाला लिया हुआ है इसके बाद मैंने 150 ग्राम पनीर लिया ये पनीर घर का बनाया हुआ है आप मार्केट का भी ले सकते हैं। फिर मैंने दो बड़े चम्मच कॉर्न स्टार्च और दो बड़े चम्मच मैदा का लिया हुआ है बर्गर में सैलेड के लिए मैंने लिए प्याज टमाटर ककड़ी और थोड़ी सी पत्ता गोभी इसके बाद मैंने एक प्लेट में लिया हुआ है ब्रेड क्रम फिर सॉस और दही मैंने आलू और गाजर को अच्छे से उबाल लिया था चार से पाँच सीटी ले ली थी कुकर में और मटर को भी उबाल लिया था तीन से चार मिनट के लिए और मैंने लिया हुआ है पनीर अब इन सब को अच्छे से मैश कर लेंगे सभी चीज़ों को मैश करने के बाद मैं डालूंगी स्वाद अनुसार नमक एक चम्मच भुना जीरा एक चम्मच लाल मिर्च और एक चम्मच चाट मसाला अब इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्सचर में मिला लूँगी बर्गर की पैटी बनाने के लिए हमारा मिक्सचर रेडी है अब मैं अपनी हथेली पर थोड़ा थोड़ा पानी लगाऊंगी। उसके बाद थोड़ा सा मिक्सचर अपने हाथों में लूंगी और उसको गोल गोल करके दबा के उसकी पैटी बना लूंगी। इस पूरे मिक्सर से मेरी आठ पैटी बनेगी देखिए मेरी बर्गर की पैटी बन के रेडी है अब मैं ये सारी टिक्कीयों को कवर करने के लिए मैदा और कॉर्न स्टार्च का घोल बनाऊंगी। दो चम्मच मैदा है और दो चम्मच कॉर्न स्टार्च है और थोड़ा सा नमक है अब थोड़ा सा पानी डाल के इन सबको अच्छे से मिला लूँगी। देखिए मेरा बैटर बनके रेडी है मैंने ब्रेड क्रम लिया हुआ है एक प्लेट में अब मैं एक पैटी को लूंगी और इस बैटर में कवर अप करूंगी उसे एंड उससे निकाल के उसको ब्रेड क्रम से कवर करूंगी एक पैटी को आपको बैटर में और ब्रेड क्रम से दो बार कवर करना है ऐसा करने से आपकी पैटी है वो बहुत अच्छे से कवर होगी और उसकी लेयरिंग खुलेगी नहीं सारी पैटी बनके रेडी है मैंने एक पैन में ऑयल लिया है अब मैं इनको डीप फ्राई करूंगी लीजिए हमारी पैटी बनके रेडी है क्योंकि मेरे पास बर्गर सॉस नहीं है तो चलिए बर्गर सॉस बनाते हैं इसके लिए मैं एक बॉल में थोड़ा सा टमाटो कैचअप लूँगी और उसमें एक से दो चम्मच दही मिला लूँगी तो देखिए मेरा सॉस बनके भी रेडी है अब मैं बर्गर के बंस को सेकने जा रही हूँ जिससे इनका स्वाद और बढ़ जाएगा अब मैं बर्गर में सारी चीजें एक एक करके लगा दूंगी और मेरा बर्गर बनके रेडी हो जाएगा यदि आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो डू लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब